तो दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से एसके हैकर की न्यू वीडियो में। इस वीडियो में हमने बनाया है एक सोल्डरिंग आयरन। आप देख सकते हैं ये बैटरी से चलता है और कितनी अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। ये आप देख सकते हैं ये रांगे को कितनी इजीली से गला दे रहा है। आप कहीं भी सोल्डरिंग कर सकते हैं इसे आसानी से। मैं एग्जांपल यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए बैटरी में हम वायर जोड़ दे रहे हैं। आप देख सकते हैं कितनी इजीली ये वर्क कर रहा है। तो जैसा कि हम इसमें से ये एलईडी लाइट निकाल के आपको दिखाते हैं, ये देखिए। तो दोस्तों आप इसे बड़ी आसानी से बना सकते हैं, बस इस वीडियो में बने रहिए। हम इसको आगे बनाना भी बताएंगे कैसे हमने इसे बनाया है, जो कि बैटरी से चलती है दोस्तों। तो इस वीडियो को पूरा देखो। तो दोस्तों हमें चाहिए होंगे रजिस्टर। इसमें निकलता है नाइक्रोम वायर। सब में तो नहीं निकलेगा, लेकिन आप खोल के चेक कर लीजिएगा किसमें निकले। आप इसी से काम चला लीजिएगा। आप देख सकते हैं ये रहा रजिस्टर। इस नाइक्रोम वायर को हम 10 सेंटीमीटर का ले लेंगे। तो दोस्तों आपको नाइक्रोम वायर ले लेना है साइज का 10 सेंटीमीटर में। फिर हमें चाहिए होगी फायर क्लिप और कुछ मेटल रॉड। तो कुछ चाहिए और एक जिसमें हम होल कर लेंगे और अपने माइनस टर्मिनल को इस वायर के अंदर डालेंगे। फिर रॉड में फायर क्लिप लगा के इसको हम पहना देंगे। हम किसी चीज़ से इसके अंदर ठोक देंगे। आप इसकी जगह क्लिप भी लगा सकते हैं मेटल रॉड की जगह। फिर हम नाइक्रोम वायर को कुछ इस तरह से इसे अंदर वाला वायर को टच करके ये पावर क्लिप के अंदर को डाल के इसको स्प्रिंग शेप में लपेटना है। ध्यान रहे एक के ऊपर एक नाइक्रोम वायर ना लिखते, स्प्रिंग शेप में ही लपेटना है। तो हमें इस तरह से लपेट लेना है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन को भी क्लिक करिए। आप देख सकते हैं ये स्प्रिंग शेप में लपेट लेना है। लपेटने के बाद इसके प्लस टर्मिनल को भी ऐड कर लेंगे। इसमें प्लस माइनस का उतना ध्यान रखना पड़ता है, लेकिन आप बताने के लिए प्लस माइनस देखना है। इसको काट के इसके ऊपर पहना देंगे हाथ सेफ्टी, ताकि हमें किसी प्रकार की दोस्तों मैं जो वीडियोस बनाता हूँ एकदम जेन्युइन वीडियोस बनाता हूँ। तो लाइक करना मत भूलना। इस लकड़ी को हम टेप से इस वायर को कर लेंगे। मैं यहाँ पे यूएसबी केबल का ही वायर लगा ले रहा हूँ, आप चाहे बैटरी का भी लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं। तो चलिए मैं इसे एमआई की पावर बैंक से टेस्ट करके आपको दिखा देता हूँ। ये मैंने लगा दी और ये हमारी सोल्डरिंग मशीन हीट होना स्टार्ट हो गई है। 2-3 मिनट में ये हीट हो जाएगी और स्टार्टिंग में आपकी फायर स्लिप थोड़ा सा जल जाएगी। उसके बाद आप काम करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये हीट होना स्टार्ट हो गई है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को